तो गाइस ये इधर वॉशर लगाने के बाद भी जो रेटलिंग वाला साउंड था, बजिंग वाला साउंड था, वो मतलब ठीक नहीं हुआ था। तो फिर मैंने अच्छे से इंस्पेक्शन किया, उसके बाद पता चला कि ये साउंड वो वहाँ से नहीं इधर से आ रहा था। ये जो पैनल है ना, जीपीएस माउंट को लगाने के लिए जो ये मतलब कि पैनल दिया गया है, इसके वजह से आ रहा था। मतलब ये थोड़ा लूज़ हो गया था, उसके वजह से आया था। तो फिर अभी मैंने क्या किया कि इधर ना आपको खोल के दिखाता हूँ, वेट अ सेक। इधर एक फोम का टुकड़ा मैंने डाल दिया इस टाइप का, अच्छे से काट के, एक शेप में काट के, थोड़ा मतलब कि जो इसको बाहर की ओर धकेल के रखे इस टाइप से, मतलब कि इसको काट के इधर लगा दिया। उसके बाद से जो बजिंग साउंड था, वो जो रेटलिंग वाला साउंड था, वो अभी गायब है, एकदम परफेक्ट है। ओके, थैंक यू।